एक घर में सास बहू रहा करती, बहू का दो संतान भी थे। सासू माँ अपना बहू से बहुत प्यार कर रही थी। सासू माँ सोच रही थी कि जितना मैं प्यार अपना बहू से करती हूँ उतना ही प्यार बहू हमसे करती है। लेकिन सासू माँ का सोच बहुत गलत निकला। एक दिन सासू माँ बहुत खास रही थी। अब तो बहू कहने लगी कि सासू माँ के इतना खांसी है, मेरे बच्चों लोग को पकड़ लेगा। किसी को बीमारी तो बहुत खराब होता है, अगर हमारा बच्चा लोग के पकड़ लेगा तो मैं क्या करूँगी। एक दिन बहू अपना सासू माँ के ले जाकर टूटे हुए घर में रख दी या कहने लगी कि सासू माँ आज से यही टूटे हुए घर में रहना। तो सासू माँ का वही टूटे हुए घर में जाकर रख दी, वहीं पर खाना पीना देने लगी। सासू माँ का समझ में नहीं आ रहे थे कि बहू माँ हमें टूटे हुए घर में राखी तो राखी क्यों राखी। हमें थोड़ा खांसी हो गया, वही खांसी के कारण से तो बहू हमें ना रख दी टूटे हुए घर में। ऐसे देखते देखते 2 दिन 4 दिन 10 दिन हो गया। आखिर बूढ़ी माँ का बेटा एक बार अपना माँ से नहीं पूछा कि माँ तुम क्यों ये टूटे हुए घर में हो। एक दिन बेटा अपना माँ का हाल चाल पूछने नहीं आया और नहीं पूछा कि माँ तुम क्यों टूटे हुए घर में रहती हो। ये सब वो बूढ़ी माँ सोच रही थी। बूढ़ी माँ बहुत चिंता भावना करने लगी। बहू तो पराई है, बाकी बेटा तो हमारा है, कम से कम एक बार तो हमें खोजे लेना चाहिए कि माँ तुम कैसी हो, क्यों हो। एक बार मेरा बेटा खोज नहीं लिया। पूरी माँ टूटे हुए घर भी छोड़ दी और छोड़कर एक जंगल में तुलसी के पेड़ थे, वही पेड़ के भीरी जाकर सो गई। सो कर रोने लगी, माँ तुलसी आप तो बहुत महान हो, अपना पाता खिलाकर सब कोई को रोग भगाती हो। माँ तुलसी जब आदमी का बुढ़ापा आ जाता है, उनकर मरने को घड़ी आ जाता है, गंगा जल में आपका एक पाता डालकर वही पानी पी लेता है तो आदमी के मुक्ति मिल जाता है। उसी के लिए तो आप माँ तुलसी कहलाती है। तुलसी आप भी माँ हो, मैं भी माँ हूँ, आप तो जगत के माँ है और मैं तो एक संतान का माँ हूँ। हाँ हमें क्या थोड़ा खांसी हो गया, वही खांसी के कारण से मेरे बहू और बेटा दोनों मिलकर हमें टूटे हुए घर में रख दिया। माँ तुलसी मैं टूटे हुए घर भी छोड़कर आकर अपना शरण में रह गई। माँ आपका शरण में रहती हूँ, माँ आपका शरण में रहती हूँ। बूढ़ी माँ वही तुलसी के पेड़ से 2 पाता तोड़ कर खा लेती और वही पाता खाकर वही पर सो जाती। तब जब बूढ़ी माँ वो तुलसी पेड़ के गाछ तुर खाती, तब यही बात रोज कहती माँ तुलसी से, माँ तुलसी महान हो, आपका पाता खिलाकर सबके रोग भगाती हो, इसलिए तो माँ तुलसी कहलाती हो। ये बात रोज बूढ़ी माँ रोज माँ तुलसी से कहती। एक दिन बहू का दोनों बेटा का सर्दी या खांसी बुखार हो गया। अपना दोनों बच्चों से कहने लगी कि बच्चा लोग इतना खांसी सर्दी बुखार कहाँ से तुम लोग के पकड़ लिया। दोनों बच्चा कहने लगे कि माँ देखो हमें पकड़ना मत, ना तो पकड़ लेगी तो तुम्हारा भी खांसी बुखार पकड़ लेगा। ना बच्चों लोग का देह में हाथ मत लगाओ, नहीं तो तुम लोग का यही बीमारी पकड़ लेगा। यही बात बोलकर दोनों बच्चा चला गया घर से, जहाँ पर उनकर दादी रहती थी। कहने लगी कि बच्चों लोग तुम लोग यहाँ पर क्यों आए हो। बच्चा लोग कहने लगे कि दादी हम लोग का सर्दी आकाश बुखार हुआ है, उसी के लिए हम लोग यहाँ पर चले आए। बच्चा लोग कहने लगे कि दादी यही तुलसी का पेड़ भी ना तुम सोती हो, हम दोनों भाई आपके साथ यही पर सो जाऊंगी।
माँ बाप दोनों रोते हुए अपना बच्चा लोग का पास जा रहे थे। लोग का देख कर बूढ़ी माँ कुछ दूर जाकर बैठ गई। माँ बाप रो रो कर कहने लगे कि बच्चा लोग, तुम लोग यहाँ जंगल में क्यों चले आए? यहाँ पर तो बहुत सारा पोका माकुर है, चलो तुम लोग घरे चलो। चलो बच्चों लोग चलो, घर लौट चलो। बच्चा लोग अपना माँ से कहने लगे कि देखो तुम लोग लौट कर चले जाओ, हम लोग अपना दादी का छोड़ कर कभी नहीं जाऊंगी। मेरे दादी तो यही जंगल में 10 दिन से रहती है, यही पर सोती है। ये तो कोई पोका माकुर नहीं छूते हैं। तुम लोग लौट कर चले जाओ, नहीं तो तुम लोग का काश सर्दी बुखार पकड़ लेगा। वो लोग रो रो कर पागल होकर घरे चले गए, बाकी बच्चा लोग अपना दादी को छोड़ कर नहीं गया। हाँ, तुलसी वहीं पर प्रकट हुई और कहने लगी, माँ, ओ माँ, माँ तुम क्यों सो रही हो? दोनों बच्चा लोग के लेकर क्यों सो रही हो माँ? तुलसी एक औरत का रूप धारण करते हुए वो बूढ़ी माँ का माँ माँ कहकर पुकार रही थी। बूढ़ी माँ कहने लगी कि बेटी हम कहाँ जाऊं? तुम तो माँ तुलसी का छाया में रहती हूँ, यही पर सोती हूँ। बेटी तुम यही माँ तुलसी का छाया में हमें रहने दो। एक दिन वही माँ तुलसी वही बूढ़ी माँ का बेटा के सपने में जाकर कहने लगी, आज जो माँ तुझे पोस पाल कर बड़ा कर दिए, पढ़ा लिखा कर बड़ा कर दिया, जो वही माँ का तू छोड़ दिया। एक बार नहीं पूछा अपना माँ से कि माँ तुम टूटे हुए घर में क्यों रहती हो? टूटे हुए घर भी छोड़कर चली गई, फिर भी तू एक बार अपना माँ के नहीं खोजा। कहाँ गई कहाँ नहीं, एक बार तो तू खोजा नहीं। आज तेरा बच्चा वही बीमारी का कारण से घर द्वार छोड़कर चला आया, तो तू लोग पीछे पीछे दौड़े दौड़े आ गया कि मेरा बच्चा कहाँ गया, मेरा बच्चा कहाँ गया। फिर अपना माँ को तो एक बार खोजने के लिए तो तू नहीं आया। यह सारे बात सपने में जाकर वही बूढ़ी माँ का बेटा को जाकर सारा बात बताई कि उनकर सपना टूटा, तो दोनों पति पत्नी दौड़े दौड़े वही जंगल में चले आए। अरे अपना माँ का पैर पकड़ कर रोने लगा, माँ हमें माफ कर दो, माँ हम तुम्हारा अपराधी हूँ, माँ हमें माफ कर दो, माँ हमसे बहुत भूल हो गया है, माँ हमें माफ कर दो। आज हम समझे माँ कि एक माँ का दर्द क्या होता है माँ, आज हमें सब कुछ समझ में आ गया है। हम दोनों को माफ कर दो माँ, आए दोनों बच्चा कर लेकर अपना घर लौट चलो माँ, अपना घर लौट चलो। माँ कहने लगी कि मैं कैसे जाऊं, मैं तो आया हूँ अपना मन से, बाकी जाऊंगी तो मैं जाऊंगी तो अपना माँ तुलसी का आज्ञा से जाऊंगी। तब ले माँ तुलसी हमें जाने के लिए आज्ञा नहीं देगी, तब ले तो मैं नहीं जाऊंगी। बहू बेटा दोनों तो घर चले गए। पूरी माँ अपना दोनों पोता के लेते हुए वही माँ तुलसी के छाया में रात को सो गई। रात में माँ तुलसी सपना दिखाई कि माता अब अपना घर लौट जाओ, माता मैं आपको आज्ञा देती हूँ कि अपना बच्चा लोग के लेकर घर लौट जाओ। माँ उठ कर माँ तुलसी के गोर लगी और कहने लगी कि माँ कहने लगी कि माँ तुलसी आपका छाया में आज से 12 दिन हो गया, 12 दिन से आपके छाया में रहती हूँ। आज आपका आज्ञा लेकर मैं घर जाती हूँ। बेटा बहू अपना माँ को आरती उतार कर तब जाकर घर के अंदर ले गए। दोनों बेटा बहू अपना माँ का पैर छूकर प्रणाम किया। दोनों बेटा बहू कहने लगे कि माँ हमसे बहुत भूल हो गया है माँ, अपना भूल पर बहुत अफसोस है माँ, बहुत अफसोस है, मैं माफ कर दो माँ, माफ कर दो। हाँ अपना बेटा बहू को लेकर माँ तुलसी के भीरी ले गई और दोनों के माथा टिकवा कर माफी मंगवाई। लगी कि माँ तुलसी से माफी मांगो तुम लोग।
तो माथा टीक करे अपना माँ तुलसी से माफी मांगा। माँ तुलसी हमें माफ कर दीजिए, अब ऐसा भूल कभी नहीं होगा, हमें माफ कर दीजिए माँ, हमें माफ कर दीजिए। माँ तुलसी जैसे मेरा माँ को दोनों बच्चों को रक्षा किया, वैसे सब लोग के रक्षा कीजिए माँ, सब लोग के रक्षा कीजिए और सभी लोग के माफ कर दीजिए माँ। जय माँ तुलसी, जय माँ तुलसी।